बताया है, मैंने पहले भी बताया था कि अर्तुगरुल गाज़ी से रिलेटेड जितने भी अपडेट होंगे मैं अपने चैनल पे अपडेट करता रहता हूं। तो आज मैं फिर एक नए अपडेट के साथ आपके सामने आ गया हूं। तो आपने पहले जो सॉन्ग सुना, रिंगटोन जो भी हो वो सुना है, उस सॉन्ग को या रिंगटोन को अपने को फ़ोन में रिंगटोन पे लगाना कैसे लगाना है उसको बताने के लिए मैं आया हूँ। आपने पहले जैसे सुन लिया, मैंने सुना दिया आपको, तो उसको आप लगाना चाह रहे होगे। आपके बहुत सारे फ्रेंड्स होंगे जो इसको लगा रखे हैं, लेकिन वो बताते नहीं हैं क्योंकि वो फ्रेंड्स होते हैं, उनको पहले पता चल जाता है। लेकिन मैं उन फ्रेंड्स के लिए आया हूँ जिनको बाद में पता चलता है। इस बार मैं उसको पहले बताऊँगा। मैं 2 तरीके बताऊँगा आपको। मैं वो दोनों तरीके आप लोगों को आज बताने जा रहा हूँ। अगर पहले उनसे पहले एक रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिए, क्योंकि मैं टेक्निकल से रिलेटेड और अर्तुगरुल गाज़ी से रिलेटेड सारे वीडियो इन पे अपलोड करता रहूँगा। आप लोगों से गुजारिश है मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे सपोर्ट कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। वो दोनों तरीके मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। आपको सबसे पहले जाना है गूगल प्ले स्टोर पर, और गूगल प्ले स्टोर पर जाने के बाद आपको सर्च करना है ZEDGE, जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ। ये सर्च करना है, ये वाला ऐप आपको डाउनलोड कर लेना है। ये ऐप डाउनलोड करने के बाद ओपन करना है। देखो फ्रेंड्स, ओपन होने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा आपके सामने। यहाँ पे सर्च का ऑप्शन होगा, यहाँ पे आप अर्तुगरुल गाज़ी सर्च, सिर्फ अर्तुगरुल भी सर्च करोगे तो आ जाएगा आपको। जैसे ही आप ऑन करते हो, यहाँ पे वॉलपेपर्स एंड रिंगटोन्स आ जाते हैं। तो रिंगटोन जैसे ही आएगा तो आप यहाँ पर आओगे। अर्तुगरुल गाज़ी का ये रिंगटोन मैं आपको चला कर सुना रहा हूँ। ये रिंगटोन है ना, तो इसको अगर आपको सेट करना है तो यहाँ डाउनलोड पर क्लिक करना होगा आपको। इस पर आप क्लिक करो, ये सेट का ऑप्शन है। यहाँ से आप सेट रिंगटोन, सेट कॉन्टैक्ट रिंगटोन, किसी को पर्सनल के लिए करना है तो पर्सनल का भी कर सकते हो, नोटिफिकेशन के लिए भी कर सकते हो, अलार्म के लिए भी सेट कर सकते हो। आप लोग अब जिसको चाहोगे वो कर सकते हो। ये था पहला ये। और दूसरा तरीका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देता हूँ, वहाँ से अगर आप डाउनलोड करना चाहोगे तो वहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हो। डाउनलोड करके अपने गैलरी में रख सकते हो। आप उसको जब चाहो सेट कर सकते हो, जब चाहो उसको डिलीट कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करिए। बहुत बहुत शुक्रिया। Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love